हेलो एंड वेलकम है आपका हमारे इस चैनल PW गेमर में। आज हम करने वाले हैं 18K राइजन का गेमिंग पीसी बिल्ड। तो बिना किसी दिक्कत के चलिए शुरू करते हैं। तो प्रोसेसर में हमने लिया है राइजन 3 2200G। ये एक APU है जो 4 कोर 4 थ्रेड के साथ आता है। इसकी बेस क्लॉक है 3.5 गीगाहर्ट्ज़ एंड बूस्ट क्लॉक है 3.7 गीगाहर्ट्ज़। 6 MB चेज एंड 65 वॉट TDP के साथ ये प्रोसेसर आता है और इसकी प्राइस करीब 6300 के आसपास आपको अमेज़ॉन पे अवेलेबल हो जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और मदरबोर्ड में हमने लिया है ASRock A320M HDV। ये मदरबोर्ड अपडेटेड बायोस के साथ अमेज़ॉन पे अवेलेबल है। इसकी प्राइस करीब 3500 से 4500 के बीच में है और इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, ये मदरबोर्ड राइजन के 3rd जनरेशन के साथ भी कंफर्टेबल है। और रैम में हमने ली है कॉर्सर वेंजेंस LPX DDR4 रैम 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली, जिसकी प्राइस 2700 के आसपास है और इसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। हार्ड डिस्क में हमने ली है WD की ब्लू 1 TB हार्ड ड्राइव, जिसकी प्राइस 3000 है और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और PSU में हमने लिया है कूलर मास्टर MWE 450 वाट पावर सप्लाई। ये नॉन मॉड्यूलर पावर सप्लाई है और 2500 के अमेज़ॉन पे अवेलेबल है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। कैबिनेट में आप कौन सा भी कैबिनेट बाय कर सकते हैं और कुछ गेम्स के बेंचमार्क आगे दिए हुए हैं। Fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.